यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड बटन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको अनबॉक्सिंग दिखा रहे हैं। ये हमने लिया है ओवन, इलेक्ट्रिक ओवन। तो हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये मैंने 25 लीटर का मंगाया है और ऑनलाइन शॉपिंग की है मैंने। ये देखिए, ये देखिए, इसकी कुछ एसेसरीज इसके साथ आई हैं। बंधी हुई है तो हम निकालते हैं उसे। ये ट्रे और ये जाली इसके साथ आई है। तो ये इसके साथ एक ट्रे है इस तरह, और कुछ और एसेसरीज हैं इसकी। ये एक जाली है, इसे इस तरह लगा सकते हैं हम, सेट हो जाएगी। ये इस तरह का ये एक स्टैंड है जिसे इस तरह से हम इसको निकाल सकते हैं। जब ये गर्म हो तो इस ट्रे को बड़ी ही आसानी से इस तरह निकाल सकते हैं। इसके अलावा एक ये और स्टैंड आया है इसके साथ, तो इसे भी यहाँ पर सेट करने का दिया है, सेट कर देंगे, कर सकते हैं। और इसके अलावा एक रेसिपी बुक भी आई है साथ में, जिसमें काफ़ी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ भी दी हुई हैं। इसमें से भी देख के बना सकते हैं। कुल मिला के ये बहुत ही अच्छा है और मुझे काफ़ी रिजनेबल रेट में मिला है। ये अभी काफ़ी अच्छे ऑफ़र चल रहे हैं, बहुत ही बढ़िया है। और मुझे ज़्यादा बड़ा भी नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने इसे मीडियम साइज़ ही चूज़ किया है। और ये फुल इलेक्ट्रिक है। ये इसके स्विच वगैरह हैं इधर। तो नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम जल्दी ही इसमें रेसिपी बनाएंगे, केक वगैरह बेक करेंगे और फिर रेसिपी अपलोड करेंगे। तो ये था आज का हमारा अनबॉक्सिंग। तो आपको ये कैसा लगा? ये फ़िलिप्स का है, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये एक छोटी सी कोशिश थी आपको बताने की कि ये हमने ऑनलाइन मंगाया है, परचेज़ किया है, और ये बहुत ही बढ़िया है और बहुत जल्दी होम डिलीवरी हुआ है। ये मैंने इसे तकरीबन 3 दिन पहले ही बुक किया था और आज ये आ पहुँचा है। आप सभी का धन्यवाद।